अपराजिता, जिसे नीलकंठ भी बोला जाता है, यह एक धार्मिक और घर के लिए बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है। इसको धूप बहुत पसंद है। इस कारण इसे ऐसे स्थान पर रखें जहां दिन में 6 से 8 घंटे की अच्छी धूप आती हो। आप इसे मार्च से अक्टूबर तक कभी भी लगा सकते हैं। यह एक बेल वाला पौधा है। इस कारण इसे सपोर्ट की जरूरत पड़ती है, जिसके लिए आप लकड़ी के डंडे या आयरन केज का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पौधे में एक भी फूल नहीं आ रहे हैं, तो सबसे पहले आपको मिट्टी की अच्छी तरह गुड़ाई करनी है। इसके बाद पौधे के हाइट के